गाइस हम लोग एक मोबाइल खरीदे थे तो उसके साथ डीजे लेना बाकी रह गया था। तो ये जो डीजे तो हम इस डीजे को चेक करेंगे उसका। तो हम अभी ये डीजे का मॉडल दिखाते हैं। ये देखो MZ ब्लाजे है। डीजे बड़ा है तभी हम मोबाइल लेकर आते इसका सॉन्ग सुनते। तो गाइस ये मोबाइल है, देखिए ये मोबाइल खरीदे थे हम लोग। इस मोबाइल से हमको ये डीजे मिला है। इसका स्पीड चेक करेंगे, इसको साइड में रखो, पहले इसको चालू करते। स्टार्ट कहाँ से होता है? अरे हाँ गाइस ये तो नहीं करना। Welcome to MZ Quality Talk. Speaker is ready to connect. Bluetooth mode. गाइस दिखने में लग रहा है, तभी हम खोलेंगे। सॉन्ग सर्च मारेंगे, ये हम चेक करेंगे। Why the strange at lowest prices? Get everything in 10 minutes. अपने आप ही कनेक्ट हो गया किसी। गाइस चेक करो, सॉन्ग चेक करो गाइस। घूमती गेम चले वो जमे प्रेम चले बहुत तेज है गाइस, नोट जितना चले हमारे घर की टीवी से भी तेज है। चले बेबी गाइस हम आपको लेके चलते हैं। हम आपको लेके चलते जितना चले यार गाने में चले बेबी दुनिया में हो रहा शोर देख तू करके इससे भी तेज है गाइस, देखो मेरी बहुत खतरनाक डीजे। गाइस ये डीजे कैसा लगा? अगर अच्छा लगा या हमको गिफ्ट मिला था तो चलो अब हम चलते। बाय, लाइक